आज की इस वीडियो में हम इसकी साउंड टेस्ट करेंगे, जो कि 7254 का 5.1 चैनल बोर्ड है। इसको मैंने 24 वोल्ट का सप्लाई लगाया है। इसमें 63 वोल्ट के कैपेसिटर है। तो इसकी साउंड टेस्ट करेंगे इस स्पीकर के साथ। मेरे पास अभी 3 स्पीकर अवेलेबल है, तो मैं 3 स्पीकर लगा के मैं आप इसकी साउंड टेस्टिंग दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो यूट्यूब फ्रेंड्स, मैं हूँ सुशांत, मैं निक्रम ऑडियो इलेक्ट्रॉनिक्स से बोल रहा हूँ। आज की इस वीडियो में हम 5.1 7254 का बोर्ड हम टेस्ट करेंगे, जो कि अब तो है 6 चैनल हो गया है, क्योंकि इसमें सब ऊपर फिल्टर बोर्ड मैंने तो ऐड नहीं किया है, सब बोर्ड ओके है। तो इसको मैंने सब कनेक्शन मैंने दिया है, आप देख सकते हैं। ये इनपुट के लिए है ऑक्सिलरी, और ऐसा स्पीकर आउटपुट से। और इसको मैंने माइका तो नहीं लगाया। माइका क्या करता है, हीटसिंक जो ग्राउंड होती है और आईसी पे माइनस वोल्ट निकलता है, जो कि इसकी आईसी की बॉडी है। इस पे टच होकर ख़राब कर सकता है, आईसी शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो हीटसिंक तो ग्राउंड तक नहीं किया हुआ है, डायरेक्ट मैंने इसको स्क्रू से कस लिया है मैंने। तो इसकी साउंड टेस्टिंग करेंगे। तो मैंने तीन चैनल और ये तीनों चैनल की इनपुट पैरेलल कर दिए, तो टोटल स्टीरियो हो जाएगा। तो हम इसकी साउंड टेस्टिंग करेंगे। तो चलिए, 3 स्पीकर मैंने लगाया। ब्लूटूथ मैंने कनेक्ट कर लिया इसमें। हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे, हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे, साउंड तो फुल है। हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे, हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे। चले बंद कर भाई, तेरा शो करना शुरू किया। आसमानी दिन चालू, आसमान में रोल किया। स्टेज पे खड़ा होके मैं डोन को भी बोल दिया, खोल दिया मैंने अपने आप को और रोक दिया। काफी सारे डील को मैं ढील दिया, छिलने का मौका मिला, छोटे मैंने छील दिया। बंदियां मिला चाहती है बैक स्टेज, पूछो जरा कितनी सारी बंदियों ने बंदाई को फील किया। मैं हूँ पार्टी, मेरे पार्टी में नो बुगाड़ी, लेकिन जब मंगाऊंगा गाड़ी 3 किलो ओडी, 2 किलो मर्सिडीज ब्लिंग होगा सब कुछ ओजी। अंडरग्राउंड से आप मेनस्ट्रीम वाला फौजी है जी, ओजी ओजी सुनो जी। एमए बनता है ऑर्गेनिक ओजी। सीढ़ी में स्टेप करेंगे, हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे, हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे, हर एक सीढ़ी में। तो देखा आप लोगों ने, इसकी साउंड क्वालिटी एकदम बेस्ट है। अगर आपको ये बोर्ड चाहिए तो आप मेरे से मंगवा सकते हैं। मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दे दूंगा, और कोई भी बोर्ड की जानकारी हो तो आप व्हाट्सएप कर सकती है। तो मैं नंबर दे दूंगा, आप बोर्ड मंगवा सकते हो। यूं नहीं वही बजेगा जिसको कुछ मालूम नहीं, डिस्को में बज रहा हूँ कौन मुझे जाना नहीं, नीचे से होगा वो पेन जो खजाना नहीं। हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे, हर एक सीढ़ी में बहुत ही बढ़िया साउंड है दोस्तों, आप देख सकते हैं। हर एक सीढ़ी में ये सोनी के स्पीकर से। हर एक सीढ़ी में स्टेप करेंगे। पहले शो नहीं मिलते थे, खुद का शो रखा मैं, खुद बेचा टिकट, सबको ये पता है। हटीली खोपड़ी सबकी हम हटाए, इंडस्ट्री छोड़ अपन मार्केट से बड़ा है। 3 चेंज किया मैंने स्लो मोशन में, कर दी भर दूंगा मैं बिना प्रमोशन के। तुम सिर्फ खर्चो पैसे और फेक बनो, असली बनाता है बेटा अंदर इमोशन। तो आपको इसकी साउंड कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी कीजिए, और बेल आइकन दबाइए। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपको नोटिफिकेशन पहले आ जाए। बाय गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।